सो गाइस कैसे रहे हो आप लोग मस्त हो। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप एक प्रॉपर कॉमेडी वीडियो कैसे बना सकते हो, मतलब कि 30 से 40 सेकंड की कॉमेडी वीडियो कैसे बना सकते हो। जैसे कि आपने देखा होगा रील्स पे आदर्श आनंद बनाते हैं, अरबाज खान बनाते हैं जो और यहाँ पे अमित बड़ाना, राउंड टू हेल, जितनी भी कॉमेडी वीडियोस आप देखते होगे उसमें एक चीज मेन इंपॉर्टेंट होता है उनका साउंड इफेक्ट। जिस टाइमिंग पे वो जो काम करते रहते हो उसके अनुसार वो कोई ना कोई साउंड इफेक्ट लगाते रहते हैं या फिर म्यूजिक लगा देते हैं अपनी वीडियो में। तो ये सारी चीजें आप कैसे करोगे, अगर नहीं करना आता तो कोई बात नहीं, आज की इस वीडियो में तुम्हारा भाई तुमको आसानी से बताने वाला है सब कुछ स्टेप बाय स्टेप। ये अगर स्लैपिंग वाला टाइमिंग है, मतलब एक थप्पड़ मारने वाला टाइमिंग चल रहा है सीन में वीडियो के, तो आप वो वाला इफेक्ट कैसे डालोगे, या फिर हंसने वाला सीन चल रहा है तो आप वो वाला इफेक्ट कैसे डालोगे, या फिर रोने का कोई सीन है तो उसमें आप कैसे वीडियो डालोगे, या फिर आप प्रैंक वीडियोस में देखते होगे कि हंसने वाला जो इफेक्ट होता है वो कैसे लगाया जाता है। सारी की सारी चीजें आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आपको रॉ वीडियो सिर्फ शूट करनी है। मानता हूँ कि अगर आपके अंदर टैलेंट है आप बना लेते हो कॉमेडी वीडियो, बट अगर आपको एडिटिंग करना बिल्कुल भी नहीं आता तो यार आज की इस वीडियो को देख लोगे ना तो फिर आप आराम से कर लोगे। कोई भी ऑन वॉइस में जैसे कि आदर्श आनंद, अरबाज खान और या फिर अमित बड़ाना, राउंड टू हेल लाइक वीडियो बना सकते हो आप बहुत ही आसानी से। कुछ नहीं रखा, बस इस वीडियो को देखते रहो, एंड तक स्टेप बाय स्टेप आपको समझाने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं स्टार्ट। बट यार आगे बढ़ने से पहले तुम्हारा भाई तुमसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता है कि यार चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम आए चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लो। सब्सक्राइब कर समय बेल आइकन को प्रेस करके ऑल को सेलेक्ट कर लो, जिससे तुम्हारे भाई की वीडियो तुम्हारे पास पहुंचती रहे। तो जाओ देखो वीडियो। और हाँ यार एक चीज मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले होम स्क्रीन पे ये वाली वीडियो मैं चला रहा हूँ, इस वीडियो को देख लो। ऐसी वीडियो आप भी बना सकते हो बड़ी आसानी से। तो यार इसके लिए पहले आप वीडियो देख लो पहले। अरे रिपोर्टर हम नहीं बोलेंगे। अरे बोल देना। अरे नहीं बोलेंगे। अरे बोल देना। अरे शर्म आता है। अरे ठीक है, हाँ बोल रहे। फॉलो कर। गाइस इस तरीके की वीडियो आप कैसे बनाओगे आज का यही टॉपिक हमारा होने वाला है। और सेकंड चीज, आप जोक कहां से मिलेंगे आपको, तो यार मैं आपको सिंपल से सबसे पहले वीडियो को शुरू करने से पहले ही बता दूं कि आप गूगल पे सर्च करते हो जोक्स तो बहुत सारे हिंदी जोक्स आपको मिल जाएंगे। बस आपको कैरेक्टर वाइज लगा के उन जोक्स को नए तरीके से बना के अपलोड करना है किसी भी प्लेटफॉर्म पे, यूट्यूब हो, रील्स हो, कोई भी अनदर प्लेटफॉर्म हो, उस पर आपको अपलोड कर देना है। तो बहुत लंबी हो जाएगी वीडियो, तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं। सो गाइस यहाँ पे मैं आ चुका हूं अपने मोबाइल के स्क्रीन पे। तो सिंपल से आपको कॉमेडी वीडियो को कैसे बनाना है और सही जगह पे, सही टाइमिंग पे, सही सीन के हिसाब से आपको साउंड कैसे ऐड करना है वो बताने वाला हूं। तो दो तरीके से मैं आपको बताऊंगा। फर्स्ट तरीके में मैं आपको नॉर्मल तरीके से समझा दूंगा कि आप रील्स के लिए कॉमेडी वीडियो में कैसे साउंड इफेक्ट डाल सकते हो। बट अगर आप एक पूरा जो है वो कॉन्सेप्ट के साथ पूरी लंबी सी वीडियो बनाते हो तो उसके अंदर आपको साउंड को कैसे ऐड करना है टाइमिंग के हिसाब से। मान लो थप्पड़ मारने वाला समय तो उस पर थप्पड़ मारने वाला साउंड आप कैसे ऐड कर सकते हो, या फिर हंसने वाला है तो हंसने वाला। तो दो तरीके से समझाने वाला हूं। पहले तरीके से नहीं समझ में आएगा तो दूसरे तरीके से आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। तो वीडियो को मैं एंड तक देखते रहो, अच्छे से बने रहो, सब कुछ आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने एक वीडियो इंपोर्ट कर रखी है, आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से। इसमें मैंने खुद के ऑन वॉइस में कुछ शब्द कहे हैं, मतलब कुछ कॉमेडी करी है, बट अभी ये रॉ है, मतलब कुछ भी साउंड इसमें नहीं है ऐड है। तो आप एक बार इसे देख लो। ऐसा आपको भी रिकॉर्ड करना है। अगर आप ऐसा ही बनाना चाहते हो सेम टू सेम कुछ इस तरीके से, तो आप कैसे बनाओगे कुछ इस तरीके से। आपको पहले वीडियो शूट कर लेनी है, उसके बाद एडिट कैसे करना है वो मैं आपको बता ही दूंगा। तो यहाँ पे मैंने कुछ इस तरीके से शूट करा है ये वीडियो। मैंने कॉमेडी जो ये मैंने बोला है वर्ड, ये मैंने कहां से लिया है वो भी मैं आपको बता देता हूं अभी। लेकिन वीडियो को एंड तक देखते रहोगे तो यार मैं लास्ट में ही बता दूंगा, तब ज्यादा अच्छा रहेगा। क्योंकि अगर आपको अभी मैं बता दूंगा तो आपके माइंड में चारों चीजें, पांचों चीजें आ जाएंगी। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको साउंड को रिकॉर्ड करना है। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि आपको साउंड कहां से मिलेगा वो भी आप जान लीजिए। जब वीडियो शुरू ही हो चुका है तो बता ही देता हूं। आपको गूगल पे जाना है, वहां पे आपको जोक्स जो है वो सर्च कर लेना है। जोक्स जैसे ही आप सर्च करोगे, जोक्स हिंदी डाल के जैसे गूगल पे सर्च करोगे, बहुत सारे पुराने पुराने जोक्स आ जाएंगे। उसमें कैरेक्टर भी दिए होते हैं, और बस आपको अपने दोस्त को, फ्रेंड को, या फिर किसी भी बंदे को खड़ा कर लेना है और सिंपल से वही डायलॉग बोल लेना है जो उस जोक्स में लिख रखा है। आपको वीडियो कुछ इस तरीके से, रो तरीके से शूट कर लेनी है। अब वहां पे साउंड इफेक्ट कैसे लगाना है वो तो तुम्हारा भाई तुमको बताने ही वाला है। तो सबसे पहले इस वीडियो को देख लो एग्जांपल के लिए कि मैंने इस तरीके का रॉ वीडियो शूट किया हुआ है। तो देख लो। अरे रिपोर्टर हम नहीं बोलेंगे। अरे नहीं बोलेंगे। अरे शर्म आता है। अरे ठीक है, फॉलो कर। सो गाइस यहाँ पे अभी आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से रॉ फाइल है। यहाँ पे मैंने कुछ जोक्स लिए हैं, दूसरे का कॉपी किया हुआ है।
तो यहाँ पे आप देखते हो कुछ इस तरीके से मेरा ये ऑन का वॉइस है, मतलब मेरा खुद का वॉइस है, मैंने किसी का वॉइस नहीं डाला इसमें। तो सिंपल से आप कुछ इस तरीके से कोई भी जोक्स उठाकर कैरेक्टर वाइज अपने फ्रेंड को लाकर ऐसा वीडियो शूट कर सकते हो। अब बात आती है कि इसमें मजा नहीं आ रहा है, तो यहाँ पे आपको साउंड इफेक्ट कहां से डाउनलोड करना है प्लस कैसे लगाना है। तो यहाँ पे साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड करना है फनी फनी सा, वो मैं आपको वीडियो के एंड में बता दूंगा, बट यहाँ पे आपको लगाना कैसे है वो सबसे पहले जान लीजिए। तो मान लो यहाँ पे हमारा ये सारा चलता रहता है, ठीक है। ठीक है, तो मान लो यहाँ पे अब हमको साउंड इफेक्ट लगाना है, क्योंकि हमारा पूरा स्क्रिप्ट हो चुका है। अब यहाँ पे हमको साउंड इफेक्ट कैसे लगाना है, तो ऑलरेडी यहाँ पे मैंने साउंड ऑडियो में डाउनलोड कर रखा है, MP3 में मैंने बहुत सारे साउंड को डाउनलोड कर रखा है। आप कैसे डाउनलोड करोगे वो मैं आपको बता ही दूंगा लास्ट में। तो यहाँ पे आपको सिंपल से इधर 3 डॉट पे आ जाना है और यहाँ पे आपको उस साउंड को सिलेक्ट करना है, ढूंढ लेना है कहाँ पे है। तो ऑलरेडी मैं ढूंढ लेता हूँ कि वो मेरा साउंड है कहाँ। तो ये रहा मेरा साउंड। तो इस पे मैंने सेलेक्ट किया उस साउंड को और यहाँ पे मैंने प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके उस साउंड को ऐड कर लिया। ओके, अब यहाँ पे नीचे मैं साउंड के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। ये देखो कुछ इस तरीके से साउंड पे मैंने क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, थोड़ा सा इसको एडजस्ट करना है, आगे की तरफ लेकर आना है बस। अब यहाँ पे मैं आपको वीडियो प्ले करके दिखाता हूँ कि आखिर में मेरा वीडियो बना कैसे है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से। सो गाइस कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो, अभी लग रहा है ना प्रोफेशनल फनी वीडियो, ठीक है। क्योंकि यही साउंड का कमाल होता है वीडियो के अंदर, कॉमेडी नहीं होती भाई साहब, जो साउंड होता है वही लोगों को हंसा देता है। तो कुछ इस तरीके से आप ऐड कर सकते हो। अब यहाँ पे आपने देख लिया कुछ इस तरीके से मैंने साउंड ऐड कर दिया, बट अभी भी इसमें एक चीज की कमी है कि जब मैं बोलता हूं अरे हमको शर्म आता है, ये है हमारा डायलॉग, हमको शर्म आता है, तो यहाँ पे भी हमको एक साउंड इफेक्ट डालना ही चाहिए, क्योंकि यार इससे वीडियो प्रोफेशनल लगेगा। तो अब आपको करना क्या है, मैंने एक चीज तो बता दी कि अगर आप MP3 में साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हो तो आपको ऑडियो पे क्लिक कर देना है, यानी कि इसके ऊपर क्लिक कर देना है। बट अगर आप यूट्यूब से या फिर कहीं अनदर जगहों से जाके आप डाउनलोड करते हो तो आपको कहां से करना है। तो सिंपल से आप वीडियो अगर रहेगा, वीडियो वाला साउंड इफेक्ट, वीडियो के अंदर साउंड इफेक्ट है, तो उसको कैसे निकालना है। तो ऑलरेडी मैंने एक डाउनलोड कर रखा है, वो मैं आपको बता देता हूं। तो सिंपल से आपको लेयर के ऊपर क्लिक कर देना है, ऊपर मीडिया दिख जाएगा, मीडिया के ऊपर क्लिक कर देना है और आपका जहां पे भी वो फाइल डाउनलोड हुआ होगा उसको सिंपल से सेलेक्ट कर लेना है उस फोल्डर को, और वहां पे आपको जो है वो उसको सेलेक्ट करके इंपोर्ट कर लेना है। तो ऑलरेडी मैंने अपना फोटो इस पे लगा रखा है, क्योंकि मैं बराबर काम करता रहता हूं इसके ऊपर। तो ऑलरेडी मैंने अपना इमेज लगा दिया जिससे कॉपीराइट ना आए। तो सिंपल से आपको कुछ इस तरीके से इंपोर्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको इधर स्क्रॉल करना है और इसका साउंड चाहिए हमें, तो ये एक्सट्रैक्ट ऑडियो पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे इसको साइड में डिलीट का ऑप्शन है, डिलीट कर देना। इससे आपका वीडियो हट जाएगा और साउंड सिर्फ बचेगा। और यहाँ पे आप देखते हो काफी सारी चीजें दी हुई हैं, तो आपको आगे लेकर आना है, अलग अलग तरीके से गैप गैप करके साउंड दिया रहेगा, तो यहाँ पे शो हो जाएगा। तो यहाँ पे मुझे साउंड लगाना है, तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से मैं आगे की तरफ लेकर आता हूँ, इधर इसके ऊपर क्लिक करता हूँ और इधर सीजर पे जाता हूँ। आपको जो भी चाहिए आपको उसको सेलेक्ट करना है। जैसे कि मुझे अब यहाँ पे ये वाला इफेक्ट चाहिए, मान लो ये वाला इफेक्ट मुझे चाहिए, तो यहाँ पे अब मैं क्या करूंगा, इधर कट करूंगा और उसके बाद सिंपल से इसको आगे की तरफ खिसकाऊंगा। जब आप प्रेस करके रखोगे तो ये मूवमेंट होने लगेगा इसमें, तो इसको इधर आगे की तरफ लेकर आना है। उसके बाद यहाँ पे आपको सिंपल से इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे इधर स्क्रॉल करना है, सीजर पे जाना है और यहाँ लेफ्ट से इसको ट्रिम कर देना है और यहाँ पे हमको बीच का चाहिए तो राइट का हमको ट्रिम कर देना है, क्योंकि हमको और नहीं चाहिए। तो सिंपल से अब आपको ढूंढना है कि आपको कहाँ पे लगाना है इस इफेक्ट को। तो देख लेते हैं। अरे नहीं बोले, अरे शर्म आता है। अब यहाँ पे सारा माता के बीच में लगाना ज्यादा परफेक्ट रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे अब मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पे जाता हूँ साउंड पे और इसको फुल कर देता हूँ, ठीक है, जिससे आवाज ज्यादा सुनाई देगी। तो यहाँ पे मैं आपको शुरुआत से प्ले करके दिखाता हूँ कि अभी आपको ये कैसा लगेगा। तो यहाँ पे देख लो। अरे रिपोर्टर हम नहीं बोले, अरे नहीं बोले, अरे शर्म। तो गाइस देख सकते हो ये वही वाला साउंड है, फिर से आप सुन लीजिए। देख रहे हो ना, वीडियो प्रोफेशनल लग रहा है। अब आपको मान लो ये सिचुएशन नहीं है आपका, कहीं और आपको ऐड करना है इसी साउंड को, तो आप कैसे कर सकते हो। सिंपल से आपको इसको प्रेस करना है, जिस भी साउंड को आपको फिक्स करना है जिस भी सीन पे, तो सिंपल से आपको उस सीन के ऊपर ऐसे ले जाके इसको ऐसे छोड़ देना है। मान लो अब यहाँ पे मान लो मेरा सीन यहाँ पे है, तो मैंने इस पे प्रेस किया और इसको मैं यहाँ पे लेके आया, इधर ही छोड़ दिया मैंने, ये लग गया अपने आप। अब मैं यहाँ पे प्ले करके आपको दिखाता हूँ कि कैसा है हमारा पूरा वीडियो। अरे रिपोर्टर हम नहीं बोले, अरे नहीं बोले, ठीक है। सो गाइस यहाँ पे अभी आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से जो है वो हमारा वीडियो पूरी तरीके से कंप्लीट हो गया। आई होप आपको समझ में आ गया है, नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, अब मैं आपको दूसरे तरीके से समझाता हूँ, अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा, टेंशन मत लो। ओके, सो गाइस यहाँ पे मैंने नेक्स्ट वीडियो को इंपोर्ट कर लिया है आपको समझाने के लिए, और इसमें मैंने आपको अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश करी है। यहाँ पे आप देखते हो मैं कुछ चीजें करूंगा, जैसे कि मैं यहाँ पे कुछ हरकतें करूंगा, थप्पड़ मारने वाला, हंसने वाला, रोने वाला, ये आप समझ लो कि आपके वीडियो की सिचुएशन है, मतलब कि आपके वीडियो के टाइमिंग के हिसाब से सीन्स हैं और यहाँ पे आपको लगाना है। तो यहाँ पे अभी देख लो मैंने सारी हरकतें करी हैं जितनी भी वीडियोस के अंदर होती है, कॉमेडी वीडियोस के अंदर। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से,
यहाँ पे आप देख सकते हो मैं दिखा रहा हूँ कि अभी मैं इसको थप्पड़ मारने वाला हूँ। तो देखो ये सीन है, अगर आपको थप्पड़ मारने वाला सीन है तो आप साउंड कैसे लगाओगे। अब यहाँ पे आप देख सकते हो हम रो रहे हैं, ठीक है, तो रोने वाला आप साउंड कैसे लगाओगे। ऐसी कुछ हरकतें मैंने करी है आपके सीन्स के हिसाब से, जैसे कि अभी आप यहाँ पे देख सकते हो। अब यहाँ पे हम डरने वाला करेंगे, मतलब कि जो अचानक से होता है ना, सारी चीज धम्म से आवाज आती है, वो वाला सीन कैसे करेंगे। ये देखो, ये सारी हरकतें हमने पूरी वीडियो में कर रखी है। अब मैं आपको इसमें आसानी से समझाने वाला हूँ, ठीक है। और यहाँ पे हम जो है वो हंसने वाला करेंगे, ऐसा कुछ है, मुझे याद भी नहीं है कि मैंने सीन्स क्या क्या किए थे। हाँ, मतलब सॉरी वाला, ठीक है, हंसने वाला। तो यहाँ पे हमने हंसने वाला भी सीन किया है। जितनी भी हरकतें होती हैं वीडियोस के अंदर, कॉमेडी वीडियोस के अंदर, वो सारी हरकतें हमने करी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। फिर से मैं यहाँ पे जो है वो इसको थप्पड़ मारने वाला हूँ, ठीक है। मान लो आपका वीडियो है, कोई आपका अलग टॉपिक है, मार धाड़ वाला वीडियो आप बनाते हो, तो कैसे ऐड करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे अब मान लो आपका कोई सीक्वेंस है चलने वाला, तो उसका बैकग्राउंड आप कैसे ऐड करोगे। तो सारी चीजें मैंने कवर करी हैं। आई होप आपको समझ में आएगा। वीडियो भले ही लॉन्ग हो रही है, लेकिन आपको अच्छे से समझ में आ जाना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने बना दिया ऑलरेडी। अब यहाँ पे आपको साउंड को कैसे ऐड करना है टाइमिंग के हिसाब से। तो ऑलरेडी मैंने साउंड को डाउनलोड कर रखा है। तो यहाँ पे आपको लेयर पे क्लिक करना है और यहाँ पे मीडिया पे चले जाना है, और जिस भी फोल्डर में आपका वीडियो डाउनलोड होगा जिसमें साउंड होगा, उस वीडियो को आपको सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ साउंड को। तो ऑलरेडी यहाँ पे मैंने साउंड को सेलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पे आपको करना है कि हमें साउंड चाहिए, तो सिंपल से फिर से मैंने आपको बता रहा हूँ मैं आपको, एक्सट्रैक्ट ऑडियो पे क्लिक करना है और इधर डिलीट कर देना है, ठीक है। साउंड आपका निकल गया है। अब यहाँ पे हमको चाटा मारने वाला साउंड है, ठीक है। तो आपको ढूंढना कैसे है कि अब बहुत सारे भाई साउंड लगे होंगे वीडियो में, तो आपको साउंड ढूंढना कैसे है। तो यहाँ पे आपको प्ले करके देख लेना कि वो चाटे वाला साउंड कहाँ है। तो ठीक है, यहाँ पे प्ले करते हैं। तो देख सकते हो यहाँ पे भी मैंने थप्पड़ मारने वाला था, ये रहा हमारा थप्पड़ मारने। तो आपको वीडियो को प्ले कर लेना है और देख लेना है कि थप्पड़ वाला कहाँ है। तो हमको थप्पड़ वाला ये सेकंड टाइमिंग पे मिल जाता है, ये जो यहाँ पे मार्क दिख रहा है इधर मिल गया हमको। तो अब आपको इसको लगाना कैसे है, तो सिंपल से देखते जाओ आसानी से। तो यहाँ पे आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है और इधर स्क्रॉल कर देना, और यहाँ पे ये कैंची वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और इधर आपको लेफ्ट का भाग कट कर देना, क्योंकि लेफ्ट का हमें नहीं चाहिए। लेफ्ट का हमने कट कर दिया और यहाँ पे आपको फिर से आगे ले जाना है और यहाँ पे आपको राइट का कट कर देना, क्योंकि हमको थप्पड़ वाला इफेक्ट चाहिए, साउंड इफेक्ट। तो हमने इधर से क्लिक कट कर देना है। अब यहाँ पे आपको ये मैच करना है कि आपका थप्पड़ इसके गालों तक कैसे पहुंचता है। ये देखो, ये यहाँ पे इधर, ये यहाँ पे इधर हमको लगाना है। तो सिंपल से आपको इसको प्रेस करके रखना है, ये मूवमेंट होने लगेगा और आपको ये जो रेड लाइन है इसके ऊपर ले जाकर ऐसे कुछ इस तरीके से छोड़ देना, ठीक है। अब यहाँ पे आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, इसके साउंड को अप कर देना है जिससे ज्यादा तक सुनाई देगा। अब यहाँ पे मैं प्ले करके दिखाता हूँ कि हमारा जो है वो साउंड इफेक्ट लगा या नहीं सीन पे। तो आपको प्ले करके देख लेना है। तो गाइस कुछ इस तरीके से देख सकते हो हमारा थप्पड़ वाला जो है वो सीन पे साउंड ऐड हो चुका है। तो इससे हमारा जो सीन है वो प्रोफेशनल लगेगा। तो थोड़ा सा हम पीछे करके इसको देख लेते हैं, जैसे कि आपका एडजस्ट नहीं हुआ तो थोड़ा सा आगे पीछे करके देख लेना, ठीक है। फिर से मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ, ये देख सकते हो आप, यहाँ पे मैं प्ले करने वाला हूँ। अभी आप देख लो, मैं यहाँ पे इसको फिर से थप्पड़ मारने वाला हूँ, साउंड इफेक्ट लग चुका है। देख सकते हो साउंड हमारा लग चुका है एकदम परफेक्ट तरीके से, देख सकते हो बराबर। अब हम दूसरा साउंड ट्राई करते हैं, ठीक है। अब इसके बाद हम दूसरा साउंड ट्राई करते हैं, रोने वाला, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल से फिर से आपको लेयर पे जाना है, मीडिया पे जाना है, वही सारी चीजें करनी होती है। वीडियो को सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे आपको सिंपल से कुछ नहीं करना। वीडियो को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे वीडियो इंपोर्ट हो जाएगा और यहाँ पे आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, एक्सट्रैक्ट ऑडियो पे जाना है और यहाँ पे आपको डिलीट कर देना है, ओके। उसके बाद डिलीट करने के बाद आपको ढूंढ लेना है कि वो रोने वाला साउंड इफेक्ट कहाँ है। तो सिंपल से यहाँ पे देख लो, फर्स्ट में जो है ये साउंड मिल जाता है। तो सिंपल से आपका कहीं पे भी रहे तो आपको सिंपल से लेयर पे क्लिक करना है और ये सीजर पे चले जाना है। और आपका अगर आगे भी पार्ट है उसकी जरूरत नहीं तो लेफ्ट से कट कर देना, अगर पीछे का भाग है तो पीछे से कट कर देना। तो यहाँ पे आपको कट कर देना है। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि सिंपल से हमारा साउंड अगर आपको आगे ही मिल जाता है ये साउंड, तो सिंपल से आपको करना क्या है, हमको राइट का सिर्फ कट करना है। तो राइट का क्लिक करके कट कर देना, इतना तो यार आप समझ ही चुके होंगे कि आपको कट कैसे करना है। अगर आपका बीच में साउंड है तो लेफ्ट से कट कर देना, राइट से कट कर देना, बीच का आपको ले लेना है। अगर आपका आगे ही मिल जाता है तो आपको सिंपल से राइट का कट कर देना है और सामने का रहने देना है, ठीक है, जैसे कि मैंने अभी किया। अब यहाँ पे आपको ढूंढना है कि आपका वो रोने वाला सीन कहाँ पे, जिसपे आपको ये साउंड लगाना है। तो सिंपल से मान लो, अब मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, ये रहा हमारा रोने वाला सीन। तो हमारा सीन यहां से स्टार्ट होता है। तो मैंने इसके ऊपर प्रेस किया और इसको सरका के जहां से हमारा सीन स्टार्ट होता है उसके ऊपर मैंने छोड़ दिया। तो यहां पे आप देखते हो यहां से हमारा सीन स्टार्ट होने वाला है और यहां पे मैंने लगा दिया। तो गाइस आप यहां पे देख सकते हो कि यहां से मैंने रोने वाला एक्टिंग करा है और यहां से मैंने साउंड को छोड़ दिया उसी के ऊपर। ये रहा हमारा यहां से स्टार्ट होता है। तो आपका जहां से भी स्टार्ट हो सीन उसके ऊपर ले जाना है और आपको सिर्फ और सिर्फ छोड़ देना है। तो यहां पे मैंने ऑलरेडी देखो छोड़ रखा है। तो यहां से मैं प्ले करके आपको एक बार फिर से सुना देता हूं। सो गाइस यहाँ पे अभी आप देखते हो कुछ इस तरीके से। अब अगले मूवमेंट पे जाते हैं कि अगला सीन अगर आपका होगा चौंकने वाला, या कोई बंदा कोई भी बात बोल देता है और अचानक से चौंकने वाला सीन आ जाता है, तो उसको आप कैसे लगाओगे, ठीक है।
या फिर अचानक से कोई काम हो जाता है सीन के अंदर, तो आपको वो साउंड कहां से लगाना है। तो सिंपल से फिर से आपको लेयर पे जाना है इधर, और यहाँ पे आपको जो है वो उस फोटो को सेलेक्ट कर लेना है जिसमें आपका फाइल रहेगा, और यहाँ पे आपको उसको इंपोर्ट कर लेना है। फिर से आपको एक्सट्रैक्ट ऑडियो पे जाना है और यहाँ पे इसको डिलीट कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको ढूंढना है वो साउंड, प्ले करके देख लेना है कि वो साउंड कहाँ पे है। तो ऑलरेडी ये रहा मेरा साउंड, मैं प्ले करके दिखा देता हूँ। ये वाला साउंड आप कैसे लगाओगे, तो मुझे इसकी जरूरत है सीन के हिसाब से। तो सिंपल से आपको इधर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको कैंची वाले ऑप्शन पे चले जाना है। अब हमको जो है वो लेफ्ट का भाग नहीं चाहिए, राइट का नहीं चाहिए, सिर्फ हमारा बीच में साउंड है, तो उसको कैसे कट करना है। तो यहाँ पे आपको लेफ्ट से कट कर देना है, उसके बाद थोड़ा सा आगे ले जाना है और यहाँ पे आपको राइट से कट कर देना है। बीच का हमारा निकल गया। अब यहाँ पे हमको सीन को ढूंढना है कि हमारा सीन कहाँ पे है चौंकने वाला। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से, ये रहा हमारा सीन चौंकने वाला। तो यहाँ पे हमने क्लिक किया, इधर मैं लेके आया सीन के ऊपर, ये इधर, और यहाँ पे इस पे प्रेस कर लेना है और यहाँ पे आपको इसको कुछ इस तरीके से आगे पीछे जहां पे भी आपका सीन रहे इसका आके लेके जाना है और यहाँ पे आपको छोड़ देना है। तो चलिए हम प्ले करके देखते हैं कैसा है हमारा। सो गाइस यहाँ पे अभी आप देखते हो कुछ इस तरीके से सीन के हिसाब से हमारा हो चुका है, देख सकते हो आप। ये मैं प्ले करके दिखाता हूँ। मान लो चौंकने वाला सीन है तो मैंने लगा दिया इसको, देख सकते हो कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे आपको ये वाला सीन लगाना है, जहां पे भी आपका सीन है सबसे पहले सीन को ढूंढ लेना। मान लो ये सीन है तो हमारा सीन यहाँ से स्टार्ट होता है, ये चौंकने वाला। तो आपको सिंपल से इस पे प्रेस करना है और यहाँ पे इसको इधर स्क्रॉल कर लो, चाहे आगे कर लो चाहे पीछे, जहां से भी आपका सीन स्टार्ट हो आपको सिंपल से देख लेना और उस सीन के हिसाब से आपको लगा देना है। तो कुछ भी नहीं रखा, आपको प्ले करके दिखाता हूं मैं। सो देख सकते हो प्रोफेशनल तरीके से लग चुका है। अब यहाँ पे मैं अगला सीन आपको दिखाता हूँ कि अगला सीन यहाँ पे क्या करना है। मान लो यहाँ पे हमारा हंसने वाला सीन है, ठीक है। तो हंसने वाला सीन आप कहाँ से लगाओगे, तो जहां पे भी आपका साउंड डाउनलोड हो रखा होगा उस साउंड को आपको ले लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी ऑडियो फाइल में इसको डाउनलोड कर रखा है। अगर आपका ऑडियो में है तो ऑडियो में भी आप डाउनलोड कर सकते हो, और यहाँ पे वीडियो में, तो वीडियो में तो मैंने ऑलरेडी 2-3 बार आपको इंपोर्ट करके दिखा दिया है। अगर ऑडियो में आपका साउंड है तो सिंपल से आपको ऑडियो पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे ऑलरेडी मेरा ऑडियो में ही है, तो ऑडियो में मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे उसको जो है वो डाउनलोड कर देता हूँ, मतलब लगा देता हूँ। तो सिंपल से प्लस वाला आइकन पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे अब लगा देता हूँ मैं, देखो। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से साउंड आपका लग चुका है पूरी तरीके से। ये हंसने वाले सीन पे बहुत सारे साउंड आते हैं, जैसे कि अभी मैंने आपको दिखाया कि कैसे लगाना है। आप ऐसे लगा सकते हो बहुत आसानी से। अगर आपका पीछे मान लो सीन है, यहाँ से स्टार्ट होता है तो यहाँ पे लगा के छोड़ दो यार, कोई नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर आपका आगे है तो आगे ले जाके इस पे बस प्रेस करके रखना है, ये अपने आप इधर आगे पीछे होने लग जाएगा। तो जिस सीन का जो भी सीन जहां से स्टार्ट हो, पहले सीन को देखो कि यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, उसके बाद यहाँ पे आपको छोड़ देना है लाके, आसानी से लग जाएगा, ठीक है। कुछ नहीं करना, देख लो। सो गाइस यहाँ पे अब हमको नहीं चाहिए, हमारा अगला सीन स्टार्ट हो रहा है। तो सिंपल से आपको क्या करना है, कैंची पे जाना है और यहाँ पे आपको राइट से ट्रिम कर देना, क्योंकि अगला सीन हमारा स्टार्ट होने वाला है। तो सिंपल से कुछ इस तरीके से आप बना सकते हो बहुत ही आसानी से, कुछ नहीं रखा। आई होप मैंने आपको अच्छे तरीके से समझा दिया होगा। अब यहाँ पे मैं प्ले करके दिखाता हूँ कि मैंने साउंड को कैसे ऐड किया, तो देख सकते हो। सबसे पहले मैं थप्पड़ मारने की एक्टिंग करता हूँ। यहाँ पे आप देखते हो, इसको थप्पड़ मारूंगा, ये साउंड लगा हुआ है, ये मैंने लगाया अभी आपके सामने। अब यहाँ पे मैं आपको दिखाने वाला हूँ रोने वाला, कि कोई काम हो जाता है। सो गाइस यहाँ पे आप ये देख सकते हो, ये रोने वाला भी हो चुका है हमारा। अब चौंकने वाला अगर सीन है तो उस पे भी मैंने ऐड करना सिखा दिया है आपको, देख सकते हो यहाँ पे, ये देख लिया आपने, ठीक है। अब मान लो हंसने वाला सीन है तो उस पे भी मैंने आपको ऐड करना सिखा दिया कि कैसे ऐड कर सकते हो किसी भी वीडियो पे, ठीक है। देख सकते हो अभी आप, ठीक है। कुछ इस तरीके से आपने इसको सीख लिया। और एक चीज का ध्यान रखना, कभी भी आप वीडियो को एडिट कर रहे हो तो जिसकी जहां पे जरूरत खत्म हो जाए उसको वहीं से डिलीट कर देना। मतलब कि मान लो अब यहाँ पे हमें आगे की तरफ साउंड नहीं चाहिए क्योंकि आगे से हमारा अगला सीन स्टार्ट हो रहा है, तो सिंपल से आपको साउंड पे क्लिक करना है, इधर कैंची पे जाना है और जिस भी जगह से आपका साउंड का जरूरत नहीं है उस साइड से आपको काट देना है। मान लो अगर लेफ्ट से नहीं चाहिए आपको साउंड, वहां पे अगला सीन दूसरा सीन चल रहा है और यहाँ पे राइट साइड में दूसरा सीन चल रहा है, तो अगर राइट साइड में दूसरा सीन तो राइट पे क्लिक कर दो, लेफ्ट साइड में दूसरा सीन चल रहा है तो लेफ्ट साइड में क्लिक कर दो। तो इस चीज का आपको मेन ध्यान रखना है। आई होप आप इतने खुद समझदार हो तो समझ ही चुके होगे, मैंने आपको हिंट दे दिया है, समझा दिया है। आई होप मेरी तरीके से मेरी तरह से इतने अच्छे तरीके से कोई नहीं समझाएगा, भले वीडियो लॉन्ग हो चुकी है, जिसने भी देखा होगा। मैं आपको बता दूं भाई, बहुत हार्डवर्क करना पड़ता है, आपको बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश करी है मैंने। आई होप आपको समझ में आ चुका होगा। तो यार यहाँ पे आप इस तरीके से कॉमेडी वीडियो को क्रिएट कर सकते हो। दो तरीकों से मैंने आपको समझाया, पहला तरीका दूसरा तरीका, ठीक है। कुछ इस तरीके से आप बना सकते हो। तो बस
वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूं। और हाँ, आपको साउंड कहां से डाउनलोड करना है वो भी मैं आपको बता देता हूं। तो सिंपल से चलिए देख लेते हैं। और हाँ, मैंने आपको बताया कि आपको जोक्स कहां से मिलेंगे, तो गूगल से मिल जाएंगे, ऑलरेडी मैंने बता ही रखा है। तो जाओ देख लो आपको साउंड कहां से मिलेंगे। बस यार वीडियो को यहीं पे करता हूं समाप्त। सो गाइस, यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पे आपको साउंड को कैसे डाउनलोड करना है वो मैं आपको बता दूं। सिंपल से आपको यूट्यूब पे चले आना है। चले आने के बाद यहाँ पे आपको सिंपल से सर्च कर देना है सर्च बार में फनी साउंड इफेक्ट, जैसे कि अभी आप देख सकते हो ऊपर की तरफ मैंने कर रखा है। और जैसे ही आप सर्च करोगे यहाँ पे बहुत सारे वीडियोस आपको देखने को मिल जाएंगे अलग अलग तरीके से, जिसमें एक वीडियो के अंदर आपको अलग अलग तरीके के साउंड इफेक्ट मिल जाते हैं जितने भी आज तक कॉमेडी वीडियोस में यूज हुए होते हैं। जैसे कि अमित बराना की वीडियो में या फिर राउंड टू हेल के सारे वीडियो में आप देखते हो, जिस समय जो टाइमिंग चलता रहता है वीडियो के अंदर, जो सीन चलता रहता है उसके अकॉर्डिंग आप लगा सकते हो। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। जैसे कि अभी यहाँ पे आप देखते हो एक बंदे ने 55 साउंड इफेक्ट दे रखा है, वो भी नो कॉपीराइट के, मतलब नो कॉपीराइट है, मतलब नॉन कॉपीराइट। तो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो यूट्यूब से। बट आपको कैसे डाउनलोड करना है वो आपको यूट्यूब पे ही मिल जाएगा। आप सर्च कर सकते हो हाउ टू डाउनलोड यूट्यूब वीडियोस, तो वहां पे आपको मिल जाएगा, बहुत सारी चीजें मिल जाएंगी। मैं इसके बारे में ज्यादा बात नहीं करना, वरना कॉपीराइट आ सकता है। तो मैंने आपको बता दिया कि आपको साउंड कहां से डाउनलोड करना है। बहुत सारे साउंड मिल जाएंगे आपके कॉमेडी वीडियोस के लिए या फिर आपके फनी वीडियोस के लिए जो आप क्रिएट करना चाहते हो। यहां से आप डाउनलोड कर सकते हो बड़ी आसानी से, और जैसे मैंने बताया उस तरीके से आप अपनी वीडियो में यूज कर सकते हो। तो बस आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। पसंद आई तो लाइक कर दो यार, चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि तुम्हारा भाई ऐसा ही कंटेंट लेकर आता रहता है। तो बस यार आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दो। चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम हो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दो। और यार मैं आपको बता दूं कि इसके पहले भी मैंने एक वीडियो इस टॉपिक के ऊपर बना रखी है और उस पर आपका बहुत ही ज्यादा प्यार मिला, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस पे भी वैसा ही प्यार दिखाई, और कोई भी प्रॉब्लम अगर आपको होती तो नीचे कमेंट करिए, तुम्हारा भाई जरूर से रिप्लाई करने की कोशिश करेगा। और यार एक चीज मैं बता दूं कि अगर आपको कोई भी अनदर कंटेंट बनवाना है या आपको छोटी सी छोटी चीज नहीं पता है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो, तुम्हारा भाई उस पर पूरी तरीके से वीडियो बनाने की कोशिश करेगा। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय राम जी।